哎呀，这可真有点邪乎。这个。दिनांक 11 और 12 अप्रैल को एक शक्तिशाली तूफान ने चीन के कई हिस्सों को अपनी चपेट में ले लिया। इस तूफान ने उत्तर से लेकर दक्षिण तक के इलाकों में भारी तबाही मचाई। इन इलाकों में इनर मंगोलिया, गांसू, हेबेई, बीजिंग, तियानजिन से लेकर जियांगन और साउथ चाइना तक शामिल थे। तूफान के साथ तेज हवाएं, रेत भरी आंधी, ओलावृष्टि और मूसलाधार बारिश आई, जिसने इंफ्रास्ट्रक्चर, खेती और ट्रांसपोर्ट सिस्टम को भारी नुकसान पहुंचाया।风好大啊，吹飞了凳子，都吹到外面去了。风大哦！ तूफान ने तेज हवाएं, रेत भरी आंधी, ओलावृष्टि और मूसलाधार बारिश के साथ तबाही मचा दी। इससे बुनियादी ढांचे, कृषि और परिवहन व्यवस्था को भारी नुकसान हुआ। मौसम विभाग के अनुसार इस दौरान कई जगहों पर रिकॉर्ड तोड़ हवा की गति दर्ज की गई और पूरे देश में 3200 से ज्यादा घरेलू उड़ानें रद्द करनी पड़ी, जो कि इस साल की सबसे बड़ी संख्या थी। हेनान, बीजिंग और तियानजिन जैसे इलाकों में हवाएं बोफोर्ट स्केल पर स्तर 13 तक पहुंच गईं। इनर मंगोलिया में तेज झोंकों ने पेड़ उखाड़ दिए और ऊंची दीवारें तक गिर गईं। हेबेई की राजधानी शिजियाजुआंग जैसे शहरों में हालात किसी डिजास्टर फिल्म जैसे लग रहे थे। सड़कों पर गाड़ियां हवा से लड़ती हुई दिखीं, कुछ तो वहीं रुक गईं। कूड़ेदान सड़कों पर उड़ते नजर आए और एक बड़ा आर्चवे भी तेज हवा की वजह से गिर गया। ग्रामीण इलाकों में तबाही और भी ज्यादा भयानक थी। हजारों ग्रीन हाउस बर्बाद हो गए, उनकी प्लास्टिक शीट्स और मेटल स्ट्रक्चर उड़कर इधर उधर बिखर गए। किसानों की मेहनत हवा में उड़ गई, उनकी रोजी रोटी टूटकर बिखर गई। शहरों में भी हालात अच्छे नहीं थे। गमले, सड़क किनारे की सजावट, निर्माण स्थल की बैरिकेड्स, सब कुछ हवा में उड़ गया और सड़कों पर मलबा और कचरा फैल गया। बीजिंग में हवाएं लेवल 10 को पार कर गईं। साथ में बिजली की चमक और तूफानी बारिश ने माहौल और डरावना बना दिया। रेत भरी आंधी ने शहर को पीले रंग में ढक दिया, जिससे दृश्यता काफी कम हो गई। ऊंची इमारतों की खिड़कियां तक हिलने लगीं और कई जगह बाजारों में लगे तंबू उड़ते दिखे। वुहान शहर में जोरदार बारिश के कारण सड़कें नदियों में तब्दील हो गईं। कई गाड़ियां पानी में फंस गईं। एलिवेटेड रोड पर खड़े वाहन बंद हो गए और कुछ बहकर दूर तक चले गए। हुबेई जैसे राज्यों में खेतों और सड़कों को भारी नुकसान हुआ। ओलों ने फसलें बर्बाद कर दी और तेज हवाओं ने पेड़ उखाड़ डाले।
我操！我操！铁钢炮！我操！浪铁钢炮！我操！ दक्षिणी चीन के हुनान, झांगशी और गुइजोउ जैसे प्रांतों में एक साथ ओलावृष्टि और भारी बारिश हुई। कुछ इलाकों में बारिश की दर 60 मिलीमीटर प्रति घंटे से ज्यादा रही। गिरते पेड़ों ने बिजली की लाइनें तोड़ दी, जिससे कई जगह घंटों तक बिजली गुल रही। इमरजेंसी टीमें रात भर काम करती रहीं ताकि सेवाएं शुरू हो सकें। ग्रामीण इलाकों में सब्जियों और फलों की खेती बर्बाद हो गई। कई किसान अपने बर्बाद खेत देखकर टूट गए। वैज्ञानिकों का कहना है कि ये तूफान गर्म और ठंडी हवा के टकराने से बना। ऐसा मौसम वसंत ऋतु में अक्सर होता है। यहाँ गर्म और नम हवा ने तूफान, ओलावृष्टि और तेज हवाओं के लिए आदर्श परिस्थितियां पैदा कर दी। 你们看一下后续啊，刚才一个大风直接把这个窗户给刮掉了。来，郑州长。 विशेषज्ञों का कहना है कि आने वाले दिनों में और ज्यादा खतरनाक मौसम देखने को मिल सकता है। लोगों से अपील की गई है कि मौसम की चेतावनियों को गंभीरता से लें और खराब मौसम में बाहर निकलने से बचें। प्रभावित क्षेत्रों में सरकार ने इमरजेंसी रिस्पांस प्लान को सक्रिय कर दिया है।